एक घने जंगल में एक शेरा बहुत गर्व करता था कि वो सबसे ताकतवर है। एक दिन उसने लोमड़ी को बुलाया और बोला, मुझसे ज्यादा चालाक या शक्तिशाली कोई नहीं। लोमड़ी मुस्कुराई और बोली, शक्तिशाली होना अच्छी बात है, पर समय समय पर समझ भी काम आती है। शेर ने हंसी उड़ाई। तभी दोनों ने देखा कि शिकारियों का जाल उनके रास्ते में लगा है। शेर गुस्से में गरजने लगा, पर जितना जोर लगाता जाल उतना तंग होता। लोमड़ी ने शांत होकर कहा, जब तक तुम जोर लगाओगे फंस जाओगे, मेरी बात सुनो। फिर उसने एक पतली सी टहनी तोड़कर जाल का एक नर्म हिस्सा ध्यान से उठाया और शेर को निकलने का रास्ता बनाया। शेर हैरान रह गया। तुमने मेरी जान बचाई, उसने शर्माते हुए कहा। लोमड़ी बोली, शक्ति जरूरी है, पर बुद्धि उसे सही दिशा देती है। सीख, अकल और शक्ति दोनों मिलकर ही मुश्किलें दूर करते हैं। जंगल में एक दिन कुछ ऐसा हुआ जो किसी ने सोचा भी नहीं था। सांप, जो अकेला रहता था और हमेशा भूखा रहता, गलती से मोर के एक छोटे बच्चे को खा गया। उसे बिल्कुल पता नहीं था कि वो मोर का ही बच्चा था। जब मोर को सच का पता चला, उसका दिल टूट गया। वो उदास होकर चुपचाप एक पेड़ के नीचे बैठ गया। सांप ने पहली बार मोर को इतना दुखी देखा और उसके अंदर कुछ बदलने लगा। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। सांप धीरे से मोर के पास आया और बोला, मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं तुम्हारा बच्चा छीन लूंगा। मुझसे बड़ी गलती हो गई। मोर ने आंखों में आंसू लेकर कहा, गलती से हो या जानबूझकर, किसी का दर्द छोटा नहीं होता। इस पर सांप चुप हो गया। कुछ पल बाद उसने कहा, मैं तुम्हारी भरपाई तो नहीं कर सकता, लेकिन अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी हिफाजत कर सकता हूं, ताकि दूसरी कोई मुसीबत तुम पर ना आए। मोर ने सोचा, फिर धीरे से सिर हिला दिया। जंगल के जानवर हैरान थे। एक सांप और एक मोर दुश्मनी के बाद। एक सुबह सूरज की पहली किरण जैसे ही पेड़ों पर पड़ी, पूरे जंगले में पंखों की मिठास गुनगुनाने लगी। नीलम रंग का छोटा सा नीलकंठ आसमानी उड़ान भरते हुए सबसे पहले निकला। उसके पीछे जैसे किसी ने रंगों की पोटली खोल दी हो। तोतों का झुंड, बुलबुल, मैना और कनक चिड़िया सब हवा में नाचे लगी। पेड़ के चोटी पर बैठकर एक बूढ़ा सा कौवा सबको देखकर मुस्कुराया। आज का दिन खास होगा, उसने सोचा। तभी दूर से एक छोटी सी चिड़िया उड़ाती हुई आई। वो घबराकर बोली, मेरी आवाज खो गई है, मैं गीत नहीं गा पा रही। सब पंछी एक साथ घूम गए। नीलकंठ ने उसे कहा, गीत सिर्फ गला से नहीं, दिल से निकलता है, जरा कोशिश करो। छोटी चिड़िया ने आंखें बंद की, गहरी सांस ली और धीरे से अपनी कोमल सी धुन छेद दी। जंगल एकदम चुप हो गया। फिर सब पंछी एक साथ उसके साथ गाने लगे। आसमान में सुरों की ऐसी नाजुक लहरें फैली कि पेड़ पौधे भी झूमने लगे। और तब छोटी चिड़िया को समझ आया, आवाज खो भी जाए, हिम्मत